નમસ્કાર આપ જોઈ રહ્યા છો ન્યૂઝ 18 ગુજરાતી ને આપની સાથે હું છું પ્રીતિ નજર કરીએ સમાચાર સુપરફાસ્ટ પર સુરતમાં ભારે વરસાદે તબાહી મચાવી સુરતમાં સણિયા હિંમત ગામ બેટમાં ફેરવાયું ખાડીના પાણી ગામમાં ઘુસ્યા સુરતમાં ત્રીજા દિવસે ખાડી વિસ્તારમાં પૂરની સ્થિતિ યથાવત પર્વત પાટિયાથી ડિંડોલીને જોડતા રોડ 3 ફૂટ સુધી પાણીમાં ગરકાવ વરસાદી પાણી ન ઉસરતા લોકોમાં રોગચાળાનો ભય પાણી ઉતરે તે પહેલા મનપાનો સફાઈ સ્ટાફ તૈનાત સુરતની કિમ રેલવે ફાટક આગામી 3 દિવસ માટે બંધ 18, 19 અને 20 તારીખ ફાટક બંધ રહેશે રેલવે ફાટક નજીક સમારકામને લઈને રેલવે વિભાગનો નિર્ણય ફાટક બંધ રહેતા સ્થાનિક વાહન ચાલકોને હાલાકી સુરતમાં ત્રીજા દિવસે પણ ખાડીમાં પૂર યથાવત પર્વત પાટિયાથી ટિંડોલીને જોડતો રોડ પાણીમાં ગરકાવ રોડ પર હજુ 3 ફૂટ કરતા વધુ પાણી ભરાયા મોધબાગ નંદનવન સહિતની ટાઉનશીપમાં પાણી ભરાયા સફાઈ કર્મચારીઓને તૈનાત કરાયા સુરત શહેરની હાઇવે સાથે જોડતા રોડ પર પાણી બીજા દિવસે પણ યથાવત સુરતના સારોલી રોડ પર 2 થી 3 ફૂટ જેટલું પાણી પોલીસના જવાનો અને ટીઆરપીના જવાનો બજાવી રહ્યા છે ફરજ સુરત જિલ્લાના મીંઢોળા નદી પર આવેલા 3 બ્રિજમાંથી 1 બ્રિજ છેલ્લા ઘણા સમયથી બંધ સમારકામનું કામ શરૂ હોવાથી બ્રિજ બંધ સ્થાનિકો અને રાહદારીઓની અવરજવરમાં તકલીફ ગાંધીનગરના સંત સરોવરમાં પાણીનો વધારો ઉપરવાસમાં વરસાદને પગલે પાણીની આવક થતા સંત સરોવરના બધા જ 21 ગેટ ખોલાયા સંત સરોવરમાંથી 33,700 ક્યુસેક પાણી છોડાયું પાણીની આવક થતા સંત સરોવરના તમામ દરવાજા ખોલાયા લાકરોડા ડેમમાંથી 76,000 ક્યુસેક પાણી છોડાયું સંત સરોવરના નીચાણવાળા 10 ગામોને એલર્ટ કરાયા દરોઈ ડેમથી પાણી છોડાયું અમદાવાદમાં એલર્ટ રિવરફ્રન્ટના વોકવે સુધી પાણી જવાની શક્યતા અમદાવાદના વાસણા બેરેજના 11 દરવાજા ખોલાયા 11 દરવાજા 5 ફૂટ ખોલવામાં આવ્યા 16,000 ક્યુસેક પાણીનો નિકાલ વાસણા બેરેજના પાણીનું લેવલ 127 ફૂટ નીચાણવાળા વિસ્તારોમાં એલર્ટ કરાયું મહેસાણામાં ધરોઈ ડેમ ઓવરફ્લો ડેમના બીજા કાંઠે ખેતર ધરાવતા લોકો મુશ્કેલીમાં મુકાયા ધરોઈ ડેમમાંથી પાણી છોડાતા નદીનો રસ્તો બંધ કરાતા ખેડૂતોની મુશ્કેલીમાં વધારો પ્રવેશ બંધ કરાતા ખેડૂતો ડેમ પર એકઠા થયા નવસારીમાં ભારે વરસાદથી કાવેરી નદી પરનો પુલનો પિલર બેસી ગયો આંતલિયા પુલના ત્રીજા પિલરનો 3 ઇંચ ભાગ બેસી જતા સ્થાનિકોમાં ફફડાટ 7 વર્ષ પહેલા 8 કરોડથી વધુના ખર્ચે બનાવાયો હતો આંતલિયા ઉડાસને જોડતો આ પુલ બનાસકાંઠાના લાખણીમાં સતત ત્રીજા દિવસે પણ વરસાદી માહોલ ડોડિયા તેતાલ કોટડા ભાકડીયાલ સહિત અનેક વિસ્તારોમાં વરસાદી માહોલ સતત વરસાદ લઈને ખેતરોમાં પાણી ભરાયા બનાસકાંઠાના કાંકરેજમાં ધોધમાર વરસાદથી તારાજી શાળા આંગણવાડી પંચાયત અને ગામના ઘરોમાં 4 ફૂટ પાણી ભરાયા ઘરોમાં પાણી ભરાતા ગરવખરીને નુકસાન બનાસકાંઠા જિલ્લામાં ભારે વરસાદ બાદ ભેરડી ગામમાં પાણી ભરાયા ખેતરોમાં પાણી ભરાતા મગફળી એરંડા તથા જુવારના પાકને નુકસાન બનાસકાંઠામાં ભારે વરસાદ લઈને ભરાયા પાણી ભેલડીના કોગામઢ પંચવટી સોસાયટીમાં 3 ફૂટ જેટલા પાણી ભરાયા અનેક ઘરોમાં વરસાદી પાણી ઘૂસી જતા નુકસાન બનાસકાંઠામાં વરસાદને કારણે નેશનલ હાઈવે પર ડાંકિયા ગામ પાસે રોડ ધોવાયો ચંડીસરથી દાંતીવાડા તરફ ડાંકિયા ગામ નજીક રોડ ધોવાયો અકસ્માત ન થાય તે માટે એક તરફનો રસ્તો બંધ કરાયો બનાસકાંઠામાં જિલ્લા કલેક્ટર આનંદ પટેલે ટ્વીટ કરી આપી ડેમ સ્થિતિ અંગે માહિતી સર્વત્ર વરસાદ થતા દાંતીવાડા ડેમમાં હાલની સપાટી 583.10 ફૂટ 78,240 ક્યુસેક ડેમમાં પાણીની આવક તુસીપુર ડેમમાં હાલની સપાટી 567.91 ફૂટ ડેમમાં 14,410 ક્યુસેક પાણીની આવક બોકેશ્વર ડેમમાં હાલની સપાટી 642.22 ફૂટ ડેમમાં 2,094 ક્યુસેક પાણીની આવક બનાસકાંઠામાં થરાદ પાસેથી પસાર થતી સુજલામ સુફલામ કેનાલમાં વધુ પ્રમાણમાં પાણી આવતા ખેડૂતોમાં ભય લખાપુર પાસે કાચી નહેર તૂટી જતા થરાદ પોલીસ અને મામલતદાર ઘટનાસ્થળે પહોંચ્યા કેનાલના પાણી કાઢવાની કામગીરી હાથ ધરાઈ બનાસકાંઠામાં ભારે વરસાદે ખેડૂતો માટે મુશ્કેલી સર્જી ખેતરોમાં પાણી ભરાતા પાક નિષ્ફળ મગફળી એરંડા જુવારના પાકને નુકસાન બનાસકાંઠા ધાનેરામાં સામરવાડા ગામ પાસેથી ભૂણ મળી આવ્યું સ્થાનિકે તંત્રને જાણ કરતા પોલીસ ઘટનાસ્થળે પહોંચી પોલીસે આગળની કાર્યવાહી હાથ ધરી
दाहोद जिल्लामां वरसादी माहौल, समग्र जिल्लामां सावत्रिक मेघ मेहर थता वातावरणमां ठंडक। वहेली सवारथी ज धीमी धारे वरसाद पड़ता लोकोमां खुशी। खेड़ानी वात्रक नदीमां आवानी आवक, धरोई डेममांथी पाणी छोड़ाता वात्रक नदी बे कांठे वहेती थई। खेड़ा मातर तालुकाना कांठाना गामोने एलर्ट कराया। મહીસાગરના કડાણા ડેમમાં સતત પાણીની આવકને પગલે એલર્ટ જાહેર। રાજસ્થાન બજાજસાગર ડેમમાંથી પાણી છોડાતા ડેમની હાલની સપાટી 415.8 ફૂટે પહોંચી। ડેમમાં 60,000 ક્યુસેક પાણીની આવક। મહીસાગરના કડાણા ડેમની ભયજનક સપાટી 419 ફૂટ, ડેમની સપાટી 416 ફૂટે પહોંચતા મહીસાગર નદીમાં પાણી છોડાશે। મહીસાગર નદી કાંઠાના 128 ગામોને એલર્ટ કરાયા। नर्मदा डेमनी सपाटी 135.20 मीटर थई। नर्मदा डेम में 7,45,000 क्यूसेक पानी की आवक। डेम 23 गेट 3.5 मीटर खोली छोड़ाई रहा है पानी। डेम में 4 दिवस गेट खुला। डेम में 5,60,000 क्यूसेक पानी की आवक। नर्मदा डेम की महत्तम सपाटी 138.68 मीटर। भरूचमां नर्मदा नदी की जलसपाटी में सतत वधारो। गोल्डन ब्रिज पास नर्मदा नदी भयजनक सपाटी वटावी 26 फूटे पहुंची। नीचाणवाला विस्तारों ने एलर्ट कराया। मध्यप्रदेश ओंकारेश्वर डेम में 7.24 लाख क्यूसेक पानी छोड़ाता नर्मदा नदी बे कांठे वहती थी। सरदार सरोवर डेम में छोड़ा पानी, जो कि 5.44 लाख क्यूसेक पानी नर्मदा नदी में छोड़ाशे। भरूचना अंकलेश्वर की आमला खाड़ी ओवरफ्लो, खाड़ी छलकाता हाईवे ने जोड़त मार्ग बंद थयो। पीरामण थी अंकलेश्वर हाईवे ने जोड़त मार्ग बंद। सरदार सरोवर डेम में पानी छोड़ता नर्मदा नदी गांडीधूर बनी। डभोई तालुकाना चाणूद, नंदेरिया, भीमपुरा, करनाली सहित गामों ने तंत्र कर एलर्ट। चाणूद ऐतिहासिक मल्हारराव घाट 95 जटला पगथिया पानी में गरकाव। चंडिका घाट, चक्रतीर्थ घाट सहित करनाली सोमेश्वर और मंदिर घाट नजीक यात्रिकों ने न जवा सूचना अपाई। पानी भयजनक सपाटी वटावे तो वडनगर में पानी फरी वळवानी शक्यता होवाथी तंत्र सतत करी रह्यु छे मॉनिटरिंग। नर्मदा नदी कांठे न जवा तंत्रनी ताकीद, चार गामों ने एलर्ट कराया। पुलिस और डिजास्टर तंत्रनी नदीना नीरनी सपाटी पर चापती नजर। छोटाउदेपुर हाफेश्वर गाम नजीक पहुंचू नर्मदा नदी पानी। नदी जलस्तर वधता पानी गाम नजीक पहुंचा। कड़ी पानी थी हाफेश्वर वच्चेना मार्ग पर 3 जेटला नाळा तूटी जता रस्तो बंद थयो। राहदारी ने हालाकी। नर्मदा जिल्लामां वरसाद ने पगले करजण डेम में पानी की आवक। करजण डेम की सपाटी 109.55 मीटर नोंधाई, जे रूल लेवल करता वधारे। डेमना 4 गेट खोली नदी में पानी छोड़ायु। किनारा गामडाओं ने सतर्क कराया। धरोई डेमनी जलसपाटी 619 फूट पर पहुंची। डेमनी भयजनक सपाटी 622 फूट। डेममां सतत पाणीनी आवक थता नदीमां छोड़वामां आवी रह्युं छे पाणी। खेड़ामां भारे वरसादथी साबरमती नदी बे कांठे। कलोली, पथापुरा, रसिकपुरामां एलर्ट अपायुं। चित्रासर, धरोड़ा, वारसंग, रढ़ु गामने पण एलर्ट कराया। सूरतना पर्वत पाटिया विस्तार में पानी भराया। गीतानगर सहित आजूबाजू की तमाम सोसायटियों में पानी भराता लोगों ने हालाकी। पानी उतरता गंदगी न थाय ठग, रोगचाळो फैलावानी दहशत। गीतानगर सहित आजूबाजू की तमाम सोसायटियों में भराया खाड़ीना पानी। ठेर पानी भराता लोग भोगवी रहा है हालाकी। पानीना योग्य निकाल साथ समस्या कायमी उकेल लावा मांग। सूरत में जाकीपुरा ब्रिज नो भाग बेसी गयो। अगाउ बे वक्त रिपेर थई चुक्यो छे आ ब्रिज। ब्रिज की क्षमता नबळी पड़ता बाजू में नवा ब्रिज नो निर्माण। पलसाणा तालुकाना वरेली में दारूडियो पत्नी साथे झगड़ो करी पूरना पानी में कूदी गयो। पानी वच्चे झाड़ पर फसाला युवक नो पुलिस अने फायर टीमे रेस्क्यू कर्यु। 3 कलाकनी जहमत बाद आ युवक ने बचावी लीधो। तापी उकाई डेम में 1,288 क्यूसेक पानी की आवक। उकाई डेम 6 दरवाजा खोलाता 84,494 क्यूसेक पानी छोड़ायु। हाल डेम की जलसपाटी 335.28 फूट। जूनागढ़ जिला में अनराधार वरसाद, 4 कलाक में 6 इंच जेटलो वरसाद खाबक्यो। भारी वरसाद बाद दामोदर कुंड में पूर आव्यु। मोटी संख्या में शहरीजनों दामोदर कुंड पर उमटिया। गिरनार पर्वत पर 6 इंच वरसाद खाबकता दामोदर कुंड में पानी की भारी आवक। भारी वरसाद थी हसनापुर डेम ओवरफ्लो थयो। गिरनार पर्वत पर प्रकृति सोळे कड़ाए खीली उठी, अनेक झरणाओ वहता थया।
नरसिंह माता सरोवर ओवरफ्लो थता आजूबाजू विस्तारों में पानी भराया। गोवर्धन पार्क सोसायटी में मकानों में पानी घुसया। घर वखरे पानी में तरती जोवा मळी। दर वर्षे पानी भरावा समस्या थी स्थानिको त्राहिमा। बनासकांठा धोधमार वरसाद। पालनपुर में भारी वरसाद बाद विकट स्थिति। घना नीचाणवाला विस्तारों में कूटर समा पानी भराया। गणेशपुरा आंबावाड़ी विस्तार बेट में फेरवायो। डीसा हाईवे पर कंसारे टोल नाका पास घूटण समय पानी भराया। टोल बूथ नजीक पानी भराता बेरिकेड मुकाया। थराद ने डीसा ने जोड़ता मुख्य हाईवे बंद करायो। डीसा थी जतेड़ा तरफ नो डायवर्जन अपायो। वाहन चालकों परेशान थया। भारे वरसाद ने पगले कंसारी गामना खेतरों बेट में फेरवाया। खेतरों में वरसादी पानी घुसता जलबंबाकार। पाक पानी में डूबी जता खेडूतों ने नुकसान। बनासकांठा में सुजलाम सुफलाम केनाल में पानी में वधारो थयो। दियोदना जसाली केनाल में पानी में वधारो थयो। डीसाना रामवास पालड़ी भिलड़ी में वरसाद। उपरवास में नीर आवता केनाल में आवक वधता जसाली पंथक में खेतरो बेट में फेरवाया। दानेराना सिराल बहोड़ा में पानी जोवा लोकोना टोळा उमटिया छे। पुलिसे घटनास्थले पहोंची स्थितिनुं निरीक्षण कर्युं। लोकोने पानीथी दूर रहेवा सूचना आपी। बनासकांठा में न्यूज 18 गुजराती अहेवालनी असर। दांतीवाड़ा पास बनास नदी नजीक तूटेला रोड ने तात्कालिक रिपेर करायो। दांतीवाड़ा थी पांथावाड़ा तरफ जतो रोड हतो क्षतिग्रस्त। बनासकांठा आमीरगढ़ में जेश्वर अभयारण्य वेरा डेम ओवरफ्लो। वन्य प्राणियों वेरा डेम पर से आधारित। जो कांकरेज तालुकाना उमरी मुडेठा एमडीआर रोड पर पानी फरी वळता रस्तो बंद करायो। डीसाना जेड़ा गामनु गुलाल सागर तळाव 5 वर्ष बाद ओवरफ्लो थयु। खेडूतोने फायदो थशे। आसपासना गामना खेडूतोने सिंचाई माटे मळी रहेशे पाणी। स्थानिकोने तळावथी दूर रहेवा माटे सूचना अपाई। बनासकांठाना लाकड़ीमां धोधमार वरसाद। नाणी गाममां फरी वळ्या नदीना पाणी। वर्ष 2015 અને 2017 બાદ ફરી નાણી ગામમાં પાણી આવતા લોકો ચિંતામાં મુકાયા। पालनपुर खाते भारे वरसाद लेने अनेक नीचाणवाला विस्तारों में पानी भराया। केटलाक रोड पर घूटड़ समा पानी भराया। वरसादी पानी भराता लोगों ने हालाकी। बनासकांठा में वरसाद लेने कलेक्टरे लोगों ने गभराया वगर सावचेत रहेवा अपील करी। हाल 20 जेटला रोड पर वही रहा है पानी। उपरवास में वरसाद ने कारण दांतीवाड़ा डेम में पानी की आवक। दांतीवाड़ा में भारे वरसाद रोड रस्ता पानी में गरकाव। बनास नदी पुल नजीक आवेल हाईवे धोवायो। हाईवे एक तरफ नो भाग तूटता वाहन चालकों ने हालाकी। बनासकांठा में भारे वरसाद बाद तराजी दृश्य सर्जाया। कांकरेजना खोड़ा गाम में घरों में पानी भराता घर वखरी ने नुकसान। बे दिवसीय अविरत वरसाद कारण नीचाणवाला विस्तारों में घूटण समय पानी भराया। મહેસાણાનો ધરોઈ ડેમ ઓવરફ્લો થતા પાણીની આવક વધતા ફટાકડા ફોડી ઉજવણી કરાઈ। ઊંઝા એપીએમસી દ્વારા કરાઈ ઉજવણી। નર્મદામાં ધોધમાર વરસાદ। નદીમાં નવા નીરની આવક થતા નર્મદા ઘાટ ડૂબ્યો। ઉપરવાસમાંથી પાણીની આવક વધતા નર્મદા ઘાટ ડૂબ્યા। ખેડાનો વણાકબોરી ડેમ ઓવરફ્લો। કડાણા ડેમમાંથી છોડાયેલા 10,000 ક્યુસેક પાણીની આવક વણાકબોરીમાં થઈ। હાલની ડેમની સપાટી છે 221.25 ફૂટ। વણાકબોરી ડેમમાંથી મહીસાગર નદીમાં 1,204 ક્યુસેક પાણી છોડાયું, જેથી મહીસાગર નથી થઈ પેખાંટે। પાટણમાં ભારે વરસાદથી આગાહીના પગલે વરસાદ। સૌથી વધુ સિદ્ધપુરમાં 5 ઇંચ વરસાદ ખાબક્યો। સૌથી ઓછો સમીમાં 1 ઇંચ વરસાદ। ચાણસ્મામાં 3 ઇંચ તો પાટણમાં 2 ઇંચ વરસાદ। પાટણમાં વરસાદને પગલે ગ્રામ્ય વિસ્તારોના માર્ગો પર પાણી। કાલેડા, કલ્યાણા, નિદ્રોડા, દશાવાડા સહિતના ગામોમાં ધોધમાર વરસાદ। નદી નાળામાં નવા નીરની આવક। પાણીના સ્તર ઊંચા આવવાની શક્યતાને પગલે ખેડૂતોમાં ખુશી। પાટણમાં 2017 પછી બનાસ નદીમાં પ્રથમ વખત પાણીની આવક। બનાસ નદીનું પ્રવાહ રણ સુધી પહોંચ્યું। રાધનપુરના કારમપુરમાં ખેડૂતોએ વાજતે ગાજતે પાણીના વધામણા કર્યા। નદીમાં પાણીથી આવકની ખેડૂતોમાં આનંદ। પાટણ જિલ્લામાં વધુ એક તળાવ ઓવરફ્લો થયો। સિદ્ધપુરના કાકોશી ગામનું તળાવ છલકાયું। તળાવના પાણી ગામ તરફ વધ્યા। બંધીર પાણીમાં થયું ગરકાવ। પાટણના સતલાસણાના રાધુપુરા તથા ખારાવાણિયાનું તળાવ ઓવરફ્લો। દિવાલ કાચી હોવાથી આસપાસના ખેતરોમાં પાણી ફરી વળ્યા હતા। ખેતરોમાં પાણી ભરાતા નુકસાનની ભીતિ। પાટણના સિદ્ધપુરમાં મકારોમાં પાણી ઘૂસ્યા। રસોલ તળાવ પાસેનો રહેણાંક વિસ્તાર પાણીમાં ગરકાવ। કમર સુધી પાણી ભરાતા ભારે હાલાકી। 250 જેટલા લોકોની અસર।
पाटण में बनास नदी में पानी प्रवाह वध्यो। अबियाणा गाम पास मार्ग पर नदी पानी फरी वळ्या। मार्ग बंद थवानी शक्यता। मार्ग बंद थशे तो 10 થી વધુ ગામોને થઈ શકે છે અસર। वरसादी माहौल वच्चे नवसारी में दरियो तोफानी बन्यो। पोरसी वासीवाड गाम में दरिया किनारे आवेला कब्रिस्तानु धोवाण थयुं। कब्रिस्तान में धोवाण थवाथी मानव अवशेषो देखाया। नवसारी थी मुंबई जई रहेली बोट मधदरिये डूबी। 14 किलोमीटर दूर फसायेली बोट में सवार माछीमारों दमण कोस्टगार्डे कर्युं दिलधड़क रेस्क्यू। कोस्टगार्डे बोट में फसायेला 14 मांथी 11 लोकोने रेस्क्यू कर्या। जयरे बोट मालिक अने बे माछीमारो बोट में ज रोकाया। नवसारी और सूरत की सरहदीय विस्तार में पसार थती मीणहोडा नदी की सपाटी में वधारो। मरोली और पोसरा गाम ने जोड़ता रस्त थो बंद। कोई अनिच्छनीय घटना न बने पुलिस जवानों ने तैनात कराया। बंगाल खाड़ी में एक चक्रवात सक्रिय थयुं। केटलाय तटीय जिलाओं में भारी वरसाद की चेतवनी। सौथी वधु मुसळधार वरसाद आवतीकाले पड़वानी संभावना। मूसळधार वरसाद ओडिशा में भारी तबाही। लगभग 10 जिला 4.5 लाख लोग प्रभावित। खोरधा में 15 गामना रेस्क्यू कराय। ओडिशा में मेघ मेहर बन्यू मेघ कहर। अनराधार वरसाद वरसता खोरडा जिला बेट में फेरवायू। समग्र जिला में जलबंबाकार की स्थिति सर्जाता जनजीवन खोरवायू। एनडीआरएफ की टीमें फसायेला ग्रामजनों रेस्क्यू कर्यू। ओडिशा में धोधमार वरसाद पड़ता पूर की स्थिति। ओडिशा दरियाकांठा जिलाओं में पूरना पानी गामडाओं में प्रवेशता 4.67 लाख लोग थया प्रभावित। समग्र जिलो बेट में फेरवाता जनजीवन खोरवायु। राजस्थान कोटा बेरेज में पानी छोड़ता चंबल नदी जलस्तर में वधारो। पानी छोड़ता नदी जलस्तर भयजनक सपाटी थी 3 मीटर ऊपर पहुंचू। तंत्र आसपास 50 गामों ने एलर्ट कर। उत्तराखंड में फरी तबाही की आहट। आज 4 दिवस सुधी येलो एलर्ट जाहिर। नैनीताल बागेश्वर पौड़ी में केटलाक स्थलों पर थई शके छे भारी वरसाद। जम्मू कश्मीर रामबन बनिहाल विस्तार में जवाहर टनल पास आब फाटो। भूस्खलन बाद जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे बंद था। अंदाजित 8 कलाक सुधी वाहन व्यवहार ठप। सदनसीबे कोई जानहानि नहीं। उत्तरकाशी में फरी एक बार भारे भूस्खलन। लाइव तस्वीरों थी कैमरा में कैद। गंगोत्री हाईवे पर धरासू बेंड पास पहाड़ों एक भाग धसी पड़ो। भारे भूस्खलन के कारण हाईवे बंद। रस्तानी बन्ने तरफ लागी वाहनों की लांबी कतार। जो कि नेशनल हाईवे ना कर्मचारी रोड खोलवानी कामगीरी में लाग्या। उत्तरकाशी यमुनोत्री हाईवे धरासू बेंडनो रस्तो 16 कलाक थी बंद। पहाड़ पर थी पड़ी रहा है पत्थरो। यमुनोत्री हाईवे पर थई रहेला भूस्खलन थी गंगोत्री हाईवे ने एक लिंक मार्ग बंद। चमोली ना कर्णप्रयाग नैनी सैन रोड एक बार फरी थयो बंद। रोड पर आव्यो भारे काटमाळ अने पत्थरो। जीव जोखम में नाखी अवरजवर करवा वाहन चालको मजबूर। चित्रकूट में भारे वरसाद थी शहर ना एलआईसी चौक पर भराया पानी। लोगों अवरजवर करवा में भारी तकलीफ पड़ी। नगरपालिकाए वरसाद पहला ज नाळाओं नी करावी हती साफ सफाई। मध्यप्रदेश खंडवा में सागर डेम और ओमकारेश्वर डेम दरवाजा खोलाया। नर्मदा नदी भयजनक सपाटी पटावता नीचेवाला विस्तारों ने एलर्ट कराया। पुल नजीक पुलिस काफलो तैनात करायो। मध्यप्रदेश में सतत भारी वरसाद से नर्मदा नदी जलस्तर वध्यू। हाल नर्मदा की सपाटी 163 मीटर पहुंची। मोरटक्का पुल बंद कराता लोगों से संपर्क तूट्यो। मध्यप्रदेश कारम डेम में बेदरकारी रखवा बदल एक्शन। बे कंपनी ने कराई ब्लेकलिस्ट। तपास टीमें डेम की माटी लीधा था नमूना। भिंड में चंबल नदी में पूर आता पर एलर्ट जाहिर करायो। नीचेवाला विस्तारों ने खाली करने अपील कराई। गामों में प्रभावित विस्तारों ने तंत्र आपी नोटिस। मध्यप्रदेश श्योपुर में पार्वती चंबल नदी जलस्तर में सतत वधारो। सूंडी और सांठ गामों बनया टापू। 72 कलाक रस्त बंद। मध्यप्रदेश नारायणपुर में लाल आतंक पर सकंजो। सर्चिंग दरमियान सुरक्षा बलों ने मिली मोटी सफलता। 8 लाख की इनामी महिला नक्सली झड़पाई। मध्यप्रदेश रायसेन पास एक गाम में वरसद के कारण तबाही मची। पुल ने पार करता समय बंद थी कार। दोड़ा बांधी कार ने ट्रेक्टर की मदद की बाहर का। छत्तीसगढ़ दुर्ग में भारी तबाही। केटली झूंपड़पट्टी पानी में डूबी तेरे रहनाक विस्तारों तलाव में फेरवाई गया। लोगों ने भारी हालाकी।
महाराष्ट्र नासिक में भारी वरसाद ने कारण तबाही मची। ट्यूब की मदद की पूर में फसायेला लोग एकबीजा हाथ पकड़ी नदी पार करता जोवा मळ्या। टोरेंट गैसे पीएनजी सीएनजी की किमतों में घटाड़ो कर्यो। टोरेंटे पीएनजी सीएनजी भाव में 5 रूपया घटाड़ो कर्यो। 5 रूपया किलोग्राम और 5 रूपया प्रति एससीएम घटाड़ो। भाव में घटाड़ा थी ग्राहकों ने मिलशे राहत। मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल और मंत्रीओ माणी राजकोट लोकमेला ने मौज। बाड़क की जेम चगड़ू में बेसी मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेले लीधी मेला की मजा। फिक्स पगार कर्मचारी निर्णय 2006 पहला कर्मचारी की नौकरी सड़ंग गणाश। फिक्स पगार कर्मचारी की नौकरी सड़ंग गणाश। 2017 ठराव प्रमाण मिलशे लाभ। 40,000 कर्मचारी ने थशे लाभ। द्वारका में जन्माष्टमी पर्व की धूमधाम से तैयारी शुरू। द्वारका ने लाइटिंग से शणगारायू। द्वारका में जन्माष्टमी निमित्त यात्राओं की भीड़ जोवा मळशे। जन्माष्टमी पर्व ने लईने द्वारका में धूमधाम से तैयारी शुरू। भक्तों ने मुश्किल न थाय कराई अनेक सगवड़ों। भक्तों की एंट्री हाथी गेट पास थी कराशे। द्वारका गेट पास पुलिस बंदोबस्त कराशे। तो समाचार सुपरफास्ट में अत्यारे फक्त आटलू ज। समाचारों आप जोता रहो न्यूज 18 गुजराती। नमस्कार।